दोस्तों, यह गरीब पिल्ला कुछ पैसों से चलती हुई पुरानी स्कूटी लेता है और वहीं पर एक अमीर पिल्ला एक नई मर्सिडीज कार लेता है। तो गरीब पिल्ला उसे देखता है तो अमीर पिल्ला गरीब पिल्ले पे हंसता है और उसकी मजाक बनाता है। तो गरीब पिल्ले को बहुत दुख होता है और बहुत रोता है। उसकी आंखों से आंसू नहीं रुकते और पिल्ला याद करता है, मैंने कितनी मुश्किल से कपास की चुगाई की और धीरे धीरे पैसे इकट्ठा किया एक स्कूटी लेने के लिए। लेकिन अमीर लोग क्या जाने मेहनत क्या होती है। बस अमीर लोग गरीब को जिन्हें नहीं देता। क्या दोस्तों, एक गरीब की मजाक उड़ाना सही है? कमेंट करके जरूर बताना।